हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और जैसे कि आपने वीडियो देखी होगी स्टार्टिंग में, तो ये काफ़ी वायरल वीडियो हो रही है आजकल और मैं अभी इसके बारे में कुछ जानना चाहता था। सो आफ्टर डूइंग माय रिसर्च मुझे ये पता चला जो मैं आपके सामने शेयर करूँगा अभी। सो ये बाइक है कस्टमाइज्ड बाइक और इसको कस्टमाइज़ किया है कार्बरी कंपनी ने, जो कि पॉल कार्बरी नाम का इंसान है और उसका ये सेटअप है ऑस्ट्रेलिया में। सो जैसे कि हम देख सकते हैं, हम इनकी वेबसाइट में जाएंगे तो ये डबल बैरल ट्विन इंजन हमें मिलेगा, विच इज़ ऑफ 1000 सीसी। मतलब इन्होंने दो 500 सीसी बाइक के इंजन उठाए और उनको कंबाइन कर दिया। सो कार्बरी कंपनी स्पेशलाइज्ड है इन इंजन्स को मॉडिफाई करने में। सो हम जानते हैं कि जैसे पहले दो टाइप के हमारे पास इंजन होते हैं, कास्ट आयरन जो कि पुराने, और जो यूसीई इंजन है वो नए वाले। तो ये इन दोनों में ही पहले से मॉडिफिकेशन करती रहती है और ये कंपनी हमें प्रोवाइड करेगी 7 प्लेट्स हैवी क्लच, क्योंकि आजकल की रॉयल एनफील्ड में आते हैं 4 या 5 मैक्सिमम। हमें मिलेगी हैवी क्रैंक शाफ्ट, ऑयल प्रेशर गेज, मतलब हम पेट्रोल देख सकते हैं इसमें, हम इंडिकेटर होगा हमारे पास, और हमें इस पे पावर भी ज़्यादा मिलेगी। ऑफ कोर्स जब हम दो 500 सीसी इंजन को उठा के डाल रहे हैं एक ही बाइक पे, तो इसकी पावर है 52.2 bhp और ये 82 Nm का टॉर्क पैदा करेगी विथ 5 स्पीड गियर बॉक्स। सो गाइज, अब ये आप देखेंगे ये होगा कास्ट आयरन इंजन। जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं, ये कास्ट आयरन इंजन को इन्होंने पहले भी मॉडिफाई करा हुआ है। नाउ द मेन क्वेश्चन अराइजेस, फ्रॉम वेयर टू परचेज दिस बाइक एंड व्हाट इज़ द कॉस्ट ऑफ दिस बाइक। सो फ्रेंड्स, इस बाइक की प्राइस है 4.96 लाख्स, जो कि आप लगा सकते हैं 5 लाख रुपए, और आपको ये 50% पे करना पड़ेगा कार्बेरी को। उसके बाद 4 या 7 महीने के अंदर आपकी बाइक आपके पास आ जाएगी। सो इन्होंने डबल बैरल ये इंजन यूज़ क्यों किया और ये वर्क कैसे करता है, तो ये एक वीडियो है डेमो कि ये वर्क कैसे करेगा ये वाला इंजन। सो जैसे कि डबल बैरल ट्विन इंजन दो इंजनों का मिक्सचर है, तो इसमें वाइब्रेशन थोड़ी कम होंगी एज़ कम्पेयर टू आर प्रेजेंट बाइक्स। प्लस डबल बैरल इंजन की आवाज़ बहुत अच्छी होती है और कह सकते हैं उसका साउंड नोट बहुत ही प्यारा होता है। जैसे कि आपने सुनी होंगी हार्ली डेविडसन में डबल बैरल इंजन ही यूज़ होते हैं। सो गाइस, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, और आप जैसे कि सुन सकते हैं साउंड नोट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।